السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومهم ليبين لهم، صدق الله العظيم. گزشتہ سیشن میں ہندوستان میں اسلامی فکر کی ترویج میں صوفیاء کرام کا کردار، اس عنوان کو شروع کیا گیا تھا. اسلامک تھاٹس اور اسلامک کلچر، اسلامی تہذیب کا جو ڈیولپمنٹ ہوا، جو ارتقا ہوا، اس میں بالکل شروع کا زمانہ کس انداز کا رہا، اور عام طور پر اسلام کی اشاعت پورے ملک میں کس ذریعے سے ہوئی. اس سلسلے میں ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ اسلام تاجروں کے ذریعے سے اور تاجر مبلغوں کے ذریعے سے سب سے پہلے ساحلی علاقوں پہ داخل ہوا تھا. یہاں تک کہ دور صحابہ، خلفائے راشدین کے دور میں بعض صحابہ تشریف لائے، جن کی تفصیلات پچھلے سال کے لیکچرز میں آپ کے سامنے آ چکی ہے. مالابار کا علاقہ، اسی طرح تمل ناڈو کے بعض علاقے، جتنی کوکن بیلٹ ہے، کوکن پٹی ہے، اس علاقے میں صحابہ کرام اور ان کے شاگردوں کی ایک جماعت آئی. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس ملک سے بڑا قدیم تعلق مذہبی تعلیم کا اور آسمانی تعلیم کا رہا ہے. ہر سال جب بھی سیشن شروع ہوتا ہے تو سیشن میں کسی نہ کسی ایک ٹاپک کو سامنے رکھ کر کے جائزہ لیا جاتا ہے کہ مسلم دانشوروں کا اور مسلم داعیوں کا داخلہ ہندوستان میں کس مناسب سے ہوا، اور اشاعت اسلام کیسی ان کی محبتوں سے، ان کے امن کے پیغام کے ذریعے ہوا. چاہے دور قدیم کا جائزہ لیا جائے تو گجرات اور اس کے آس پاس کے ساحلوں کا تذکرہ ہو، یا موجودہ تھانہ یعنی اس علاقے سے لے کر کے مالابار کے اطراف کا تذکرہ ہو، چاہے اصحاب بدر میں سے بعض صحابہ کی قبروں کا تذکرہ کیرلا یعنی مالابار کے آس پاس کے علاقوں میں موجودگی کا ہو، یا حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کا تذکرہ تمل ناڈو کا ہو. یہ ساری کی ساری وہ چیزیں بتاتی ہیں کہ اس ملک کا اہل عرب کے ساتھ بڑا مشفقانہ اور محبت کا رویہ ہمیشہ رہا. باقاعدہ فوج کے ذریعے سے جو داخلے کا تذکرہ ملتا ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ 711 عیسوی کے بعد ملتا ہے. اسلامی فکر کی تہذیب اور ترویج اور اشاعت کا جو سہرا ہے، جو کریڈٹ ہے، وہ ابتدائی طور پر ان بزرگوں کے سر پہ جاتا ہے جن کو آج صوفیاء کرام کے نام سے ہم جانتے ہیں. پچھلے محاضرے کے اندر آپ کے سامنے لفظ تصوف، لفظ صوفیہ، ان کو لے کر کے بہت واضح انداز میں آپ کے سامنے بات کی گئی تھی، اور یہ بات کہی گئی تھی کہ یہ ہم لوگوں کا جو محاضرہ ہے اور جو یہ سیریز ہے، یہ اسلامی فکر کی تاریخ کو بتانے کی سیریز ہے کہ ان بزرگوں نے اپنی بزرگی کی، اپنی محنتوں سے جس طرح سے اسلام کی اشاعت کی، اور اسلام کی اشاعت کے ساتھ ساتھ اس ملک میں محبت کے دیے جلائے، اور اس سے اسلامی فکر کو ترویج ہوئی، اسلامی فکر کو فروغ ملا، اس داستان کو بتانے کے لیے بیٹھے. البتہ اس چیز کو سمجھنے کے لیے پچھلے لیکچر میں آپ کے سامنے لفظ تصوف کو سامنے رکھتے ہوئے تزکیہ احسان یا تصوف، اس عنوان پر کافی لمبی گفتگو آپ کے سامنے کی گئی کہ ہم اصطلاحات کو چھوڑ کر کے وہ ٹرمنالوجیز، جن ٹرمنالوجیز کو ہم نے شریعت کے مقابلے میں زیادہ ترویج دے دیا ہے، کہ یہ لفظ تصوف ایک صوفیزم کے تحت آگے کس طرح سے بڑھ رہا ہے، اور ایک ازم جو بن رہا ہے،
इसको छोड़ करके अगर जो किरदार बुजुर्गाने मोहतरम ने किया, उन बुजुर्गाने मोहतरम की कोशिशों को हम देखें, तो इसको अगर हम तस्किया या एहसान के लफ्ज से ताबीर करते हुए समझने की कोशिश करें तो यह आयन तकाजाए शरीयत है कि शरीयत के अंदर जो चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इंटरेक्शन के तौर पर, एक मुजाकरे के तौर पर, एक गुफ्तगू के तौर पर हजरत जिब्राइल और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में हुई, वो हमारे लिए सबसे अहम चीज है और वो हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद भी होना चाहिए। जैसा कि यहां पर हदीस का वो टुकड़ा लिखा हुआ है और पिछले हफ्ते इस पर पिछले सेशन में तफसीली गुफ्तगू हो चुकी थी, अन तअबुदल्लाह कअन्नक तराहु फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। ये टुकड़ा हदीस जिब्राइल का है जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बात के का तस्कर आया था कि एहसान किसको कहते हैं। इस्लाम, ईमान, एहसान, इन तीन चीजों का तस्करा हुआ था। तो इस्लाम की वजाहत में तो हम जो समझते हैं पिलर्स ऑफ इस्लाम, वो बात आ गई थी। ईमान की वजाहत में तौहीद के तकाजे और अकीदे के तकाजों पर बात हो गई थी। एहसान की वजाहत के सिलसिले में ये बात आई कि अंता अबुदल्लाह का इन्ना का तरा, बंदगी इस तरह से करो गोया कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, तुम उसे नहीं देख सकते, वो तुमको देख रहा है। तो पता यह चला कि इस लफ्ज का कॉन्सेप्ट और इस लफ्ज का जो तसव्वुर है वो हमारे अंदर और बाहर को एक तरह के करने के लिए है कि बाहर में जाहिर में तुम अल्लाहु अकबर के लिए खड़े हुए हो तो अंदर से भी तुम्हारे जहन और दिमाग के अंदर ये बात होनी चाहिए कि हम रब के हुक्म के मुताबिक हम उससे गुफ्तगू कर रहे हैं। और दिल लगना चाहिए जिसको कद अफलहल मुमिनून अल्लदीन हुम फी सलातिहुम खाशिउन से ताबीर किया गया कि कामयाब हो गए वो ईमान वाले जो नमाज खुशु के साथ दिल लगा करके पढ़ते हैं। ये दिल लगाना उसी वक्त हो सकता है जब अल्लाह को हम ये तसव्वुर करें कि वो हमें हर आलम है, हर आन वो देख रहा है। फिर ये तकाजा बाहर निकलता है, बाहर के माशरे में जाता है तो सोसाइटी की जिंदगी में भी यही तकाजा, कारोबार में भी यही तकाजा, लेन देन में भी यही तकाजा, और इसी रिक्वायरमेंट और इसी तकाजे के ऊपर जो गुफ्तगू होती है उसी को तस्किया या एहसान का से ताबीर किया जाता है, जिसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कुरान मजीद में चार मकामात पर यह बात कह दी गई कि रसूल का काम यह है वह युज़क्कीहिम, जो दिलों को साफ करते। क्योंकि जब तक दिल साफ नहीं, गंदे दिल के अंदर साफ सुथरे कलमे तौहीद का टिक पाना मुश्किल है। दिल साफ होता है तो सोच पाक होती है, और जब सोच और जहन जब पाक होता है तो इबादत मकबूल होती हैं। वरना जाहिर में खूब अच्छी लिबास के साथ, अच्छी तिलावत के साथ नमाज अदा कर ली जाए, दिल अगर नमाज के तकाजे से खाली है, खुशु से खाली है, तो अहादीस के मुताबिक मुंह पे मार दी जाती है। रोजा बड़े एहतमाम के साथ रखा जाए और रोजे का मकसद लअल्लकुम तत्तकून पर अमल न किया जाए तो रोजा सिवाय भूखा प्यासा रहने का कुछ भी नहीं देता। ज़कात तुख़ज़ु मिन अग़नियाइहिम व तुरद्दु इला फ़ुक़राइहिम के तकाजे के तहत कि अल्लाह ने माल दिया है तो फ़ुक़रा तक इस तरह पहुंचा जाए कि उनकी इज्जत नफ्स को ठेस न पहुंचे और ऐसे दी जाए कि एक हाथ को दे तो दूसरे हाथ को खबर न हो। ये तकाजा अगर नहीं तो सिवाय माल और दौलत के बांट के अपनी वाहवाही लेने के अलावा कुछ नाम नहीं। हज अगर अपने तमाम गुनाहों से तौबा करके अपने आप को एक रंग में रंगने और एक सिबगतुल्लाह अल्लाह के रंग में रंगने के कॉन्सेप्ट से अगर वहां ना जाया जाए तो सिवाय टूर और ट्रिप के और जमजम लाने के अलावा कुछ नाम नहीं। यही चीज देखा जाए तो, और इस चीज की तफसीलात आपके सामने रखी गई थी कि हमें लफ्ज तसव्वुफ से हट करके हमें तज़किया या लफ्ज एहसान के ऊपर गौर करना चाहिए कि लफ्ज तज़किया हर मुसलमान का एक फरीजा है। यानी अपनी जिंदगी में दिल को पाक करना हर मुसलमान की वो अजीम जिम्मेदारी है जिस जिम्मेदारी को अल्लाह ने अपने रसूल को दिया और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया। दूसरा, एहसान हम सब के ऊपर फर्ज है कि हम हर आन हर लम्हे हर काम के अंदर ये दिल में रखें अल्लाह हमको देख रहा है। और जिस वक्त ये कॉन्सेप्ट, ये नजरिया जहनो दिमाग में आ जाता है तो जिंदगी की राह संवर जाती है और इंसान फिर भटकता नहीं। यही चीज को रखते हुए सूफिया कराम का किरदार आपके सामने लाया गया था और उस चार मशहूर सिलसिलों का तस्करा भी हुआ था, सिलसिले कादरिया, चिश्तिया, सोहरवर्दी और नक्शबंदिया, यानी हिंदुस्तान के अंदर इनका किरदार मशहूर है और इनसे जुड़े हुए खुलफा का किरदार मशहूर है। और इस सिलसिले में बुजुर्गों के जो
लिखे हुए अकवाल हैं उसको भी पेश किए गए थे आपके सामने कि इन बड़ों ने क्या लिखा है इन सिलसिलों के ताल्लुक से और उन्होंने क्या किरदार अदा किया है। ये तफसीलात आपके सामने आ चुकी थी और इसके बाद बात यहां पे आकर रुकी थी कि अब हम ये तस्करा करें कि इस्लामी फिक्र की तरवीज के सिलसिले में जो स्टेप्स और जो स्टेजेस यहां पर बयान किए गए हैं वो बड़े अहम है और गोया अल्लाह तबारक व तआला ने खास तौर पर इसका सिलेक्शन किया और अल्लाह ने अपने दीन को हम तक पहुंचाने के लिए अलग अलग दौर में अलग अलग तरीके के लोगों से बुजुर्गों से काम लिया है। उस सिलसिले में कुरान मजीद की वो आयत भी हमारे जहन में के सामने रहनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब ये कहा कि हमने किसी भी रसूल को जब भेजा तो वहां की कौम की जबान उनके अंदाज और उनके मिजाज के मुताबिक भेजा लियुबय्यिना लहुम ताकि वो उनके सामने सच्चाई को हकीकत को तौहीद को एक अल्लाह को के बारे में मामलात को खोल खोल करके बयान करें। लफ्ज़ लिसानुन का जबकि जब तशरीह करते हैं तो लिसान से सिर्फ जो है बोली जाने वाली लैंग्वेज ही नहीं मुराद होती है लिसान से जो है उस वक्त का मेथड भी मुराद होता है किस मेथड से इंसान बात कर रहा है। मेथोडोलॉजी चेंज होती रहती है और उसी के अकॉर्डिंग मेथोडोलॉजी के अकॉर्डिंग लैंग्वेज पर भी असर पड़ता है। अभी आपने गौर किया कि अभी हमने बात को शुरू किया तो बात के आगाज में जब सूफिया कराम का तस्करा था तो उर्दू के सकील अल्फाज निकल रहे थे। जैसे ही हमने कहा कि मेथड चेंज होते हैं तो हमारी लैंग्वेज पर असर पड़ गया इंग्लिश के अल्फाज आ गए। इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला हर जमाने के अंदर जिस भी किसी नबी को अल्लाह ने भेजा है तो वहां की जो चलती हुई चीज है लैंग्वेज हो जाए चाहे वो टेक्नोलॉजी हो जाए या मिजाज हो जाए अल्लाह ताला ने उस मिजाज के साथ भेजा। जैसे मिसाल के तौर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा कुरान मजीद में बहुत है। सैयदना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने भेजा था तो उस जमाने में जादू और जादूगरों का बड़ा उरूज था। अल्लाह तबारक व ताला ने कौम को समझाने के लिए जो मौजजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाया वो लाठी के जरिए से अजदहा बनने का, गोया कि वो झाड़फूक और जादू टोने से लोगों के दिमाग पर असर करते थे, मौजजे ने वो असर किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने भेजा वो एक जुरत किरदार के साथ भेजा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा तो उस जमाने के मिजाज के एतबार से भेजा कि उस जमाने के अंदर जो चीजें चलती थी कि लोगों के दरमियान में ऊंच नीच का बहुत लंबा फासला हो गया था और बीमारियों के इलाज के सिलसिले में भी अकायद मुख्तलिफ किस्म के थे लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को उस अंदाज से भेजा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे इलाके में भेजा जो अपनी जबान के एतबार से पूरी दुनिया के लिए चैलेंज बने हुए थे। जबान अपनी मेमोरी पावर अपनी याददाश्त के लिए दुनिया भर के लिए चैलेंज थे कि उनके पास जिस किस्म की लिटरेरी अदबी जबान है उसका मुकाबला दुनिया की कोई जबान नहीं कर सकती और उस सिलसिले में शायराना मजलिसें हैं अदबी मजलिसें कि छोटे छोटे बच्चे भी ऐसे ऐसे अशार कह दिया करते थे कि एक एक शेर के ऊपर जंग छिड़ जाया करती थी। अल्लाह तबारक व तआला ने उस जमाने के मौजजे के एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफसहुल लिसान बना करके भेजा। ये सारी मिसालें अपनी जगह और लेकिन काम करने का अंदाज हर जमाने में नबियों के एक ही रहा है, वो एक अल्लाह की दावत। एक अल्लाह की दावत देने के मामले में किसी नबी ने कभी अपना कदम नहीं पीछे उठाया चाहे वो आग में कूदना पड़े या समंदर पार करना पड़े। यही मिजाज अल्लाह तबारक व ताला ने उम्मत के उन दाइयों का बनाया कि उन्होंने मेथोडोलॉजी तो चेंज किया मगर दावत के नुक्ते और पॉइंट को कभी नहीं चेंज किया, तौहीद के मामले में कभी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। ये भी यही किरदार हमको सूफिया कराम की जिंदगी में भी नजर आता है। गर्चे जमाने के तब्दील होने के मुताबिक जैसा कि अभी एक कोटेशन सैयद अबुल आला मौदूद रहमतुल्लाह अलैह का आप पिछले से पेश किया गया था कि जमाने के चेंजेस होने के एतबार से असल से हट करके उस असल से हट करके दूसरी राह कोई अपना ले, कोई झूमने में वक्त गुजारे और कोई जो है सेमा को कुछ और बना ले, कोई पीरी मुरीदी को जो है शरीयत के असल से हटा करके अलग सुलूक की राह बना ले तो उससे असल तब्दील नहीं हुआ करता। असल क्या है? अल्लाह की किताब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, और इन बुजुर्गों ने उसी असल के मुताबिक काम किया। अब आइए जरा यहां देखते हुए आगे बढ़ते एक नजर कि जिस वक्त
बाकायदा तरीके पर 11वीं सदी और 12वीं सदी में मुसलमानों का दाखिला यहां हुआ, बड़ी कम तादाद में मुसलमान थे। 11वीं 12वीं सदी के अंदर देखा जाए तो उस वक्त जो हुकूमतें थीं और हुकूमतों का जो किरदार था, चाहे वो खानदान गौरी खानदान की हुकूमत हो, चाहे वो गुलाम खानदान की हुकूमत हो, मुगलिया हुकूमत से पहले पहले का जहन में रखिए, 12वीं सदी से लेकर के 15वीं सदी के दरमियान में हुकूमतें उमूमी तौर पर अपने उस किरदार को भूल गई थी जो एक बादशाह का किरदार होता है। बादशाह का किरदार यह होता है कि हक और इंसाफ के साथ साथ एक अल्लाह की दावत को लेकर के आगे वो चले। लेकिन हुकूमतों ने एक तो अदल इंसाफ को भी छोड़े रखा, इल्ला ये कि एक दो बादशाहों का तस्करा इसमें मिल जाएगा, लेकिन उमूमी तौर पर निजाम अल्लाह के पसंदीदा निजाम के मुताबिक नहीं रहा। ऐसे आलम में जिस मुल्क के अंदर ऊंच नीच का निजाम बहुत ही मजबूत था, इतना ज्यादा मजबूत था कि कवानीन तक भी तय कर दिए गए थे कि फला जो है पैरों से पैदा तस्वूर किया गया, तो फला जो है पेट से और फला सीने से, तो फला सर से और सर ही रहता है, पैर नहीं बन सकता, पैर सर पे नहीं चढ़ सकता, न वो इबादत गाहों में दाखिल हो सके और न वो उस एक कुएं से पानी पी सके, चे जाए कि एक बर्तन में खाना खा सके। इसी जमाने के अंदर बुद्धिज्म को फरोग हुआ था और बुद्धिज्म के फरोग के बाद से एक मरतबा वो दिया भी फिर से मिट रहा था, और इस मिटते हुए दिए के अंदर जो कौमें थीं कुचली और दबी कौमें, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं था। ऐसे वक्त में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने चंद बंदों को मुंतखब किया और उन बंदों ने आकर के इंसानों के दरमियान में रह करके सबसे पहले इस बात का शऊर दिया उनको कि तमाम इंसान बराबर है। इस सिलसिले में कबल इसके कि हम और आगे बढ़ें, एक कोटेशन फिर से आपको मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके हवाले इन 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 वाकयात के सिलसिले में बड़े अहम हैं, वो पेश करते हुए आगे बढ़ें कि आपको जो स्क्रीन पर जो नाम दिखाई दे रहे हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया, ख्वाजा नसीरुद्दीन चराग देहलवी, ख्वाजा गेसू दराज बंदर नवाज गेसू दराज, ये जो नाम दिख रहे हैं, ये नाम उमूमन हिंदुस्तान के अंदर सिलसिले चिश्तिया के नाम से मशहूर है। यानी हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज्यादा जिस सिलसिले का फरोग रहा है वो चिश्ती सिलसिले का फरोग रहा है, और उसी से जुड़े हुए इन लोगों के नाम मिलते हैं कि जिसमें ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के बराह राश शागिर्द ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी थे, उनके खुलफा में से बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर थे, उनके खुलफा में से ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया थे, और उनकी मसनत पर बैठ करके रुश्द हिदायत का काम मुस्तकिल इनके बाद 30 साल तक करने वाले ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दहलवी थे, और फिर उन्हीं के खुलफा में से ख्वाजा गेसुदराज बंदा नवाज थे गुलबर्गा के। इस सिलसिले में मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि एक तलख हकीकत का इजहार यह जरूरी है कि जमाने के गुजरने के साथ साथ और इसके बानियों और असलाफ की खसूसियत जो थी, उस वो खसूसियतें आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होने लगी। क्या खसूसियात थी आगे उसका तस्करा आता है। हर सिलसिला का आगाज एक मजबूत से हुआ, एक मजबूत जज्बे से हुआ, फिर इसने सुलूक और आखिर में रसूम के शक्ल अख्तियार कर ली, हर चीज रस्म की तरफ जाने लगी, और वो रसूमात जब रस्म कोई चीज बन जाती है तो उसकी हकीकत अपने आप अंदर अंदर खत्म होने लगती है। यहां भी जिस सिलसिले का आगाज इश्क दर्द और मोहब्बत जोहद ईसार फक्र गिना रियाजत और मुजाहिदात और दावत और तबलीग से हुआ था, यानी ये जितने सिलसिले हैं इन सिलसिलों के अंदर उस जमाने में 12वीं सदी से लेकर के 14वीं सदी और 15वीं सदी के दरमियान में लोगों के टूटे हुए दिलों को जोड़ने का जो काम बुजुर्गों ने अंजाम दिया था, उनको एक उम्मीद दिलाया था, उम्मीद बल्कि यकीन दिलाया था कि तमाम की तमाम इंसानियत अलखल्क अयालुल्लाह अल्लाह का कुंबा है, कोई ऊंच नीच का निजाम नहीं, ला फ़ज़्ल लिअरबीन वला आला लिअजमीन की कोई ऊंचा और नीचा नहीं है, सब अल्लाह तबारक व तआला के पैदा करदा हैं और सब बराबर हैं। इस बराबरी के पैगाम के साथ सबके लिए जब ये हजरत काम आए थे तो उसके वास्ते अल्लाह से मोहब्बत
और अल्लाह के बंदों से मोहब्बत, एक दूसरे से मोहब्बत, एक दूसरे के लिए ईसार करना और एक दूसरे के काम आना और अल्लाह को राजी करने के लिए मुजाहिदात करना और दावत तबलीग इनका शेवा था। इसमें बतदरीज तब्दीली होती चली गई कि आखिर में इस निजाम के तीन तरकीबी निजाम बाकी रह गए। नंबर वन, सबसे ज्यादा मौजूदा जमाने से कुछ साल पहले, 100 साल 150 साल पहले, वहदतुल वजूद के अकीदे में ऐसी गुलू इसके इशाअत का इनेमाक हुआ कि ये बहसो मुबाहसे में होकर के रह गई चीजें और जो तज़किए का उंसुर था वो खत्म हो गया। इतना ज्यादा हुआ कि सब हर चीज खुदा हर जगह हाजिर और नाजिर है, हर चीज खुदा की है या हर चीज खुदा है, ये फलसफा इतना गुंजलक इतना गाढ़ा हुआ कि अगर कोई शख्स किसी जगह पर बैठ करके तज़किए के बारे में बैठ जाए तो वो भी बदनाम हो जाए। नतीजा इसका यह हुआ इन बहसों का कि जो जिम्मेदारी थी, जिसको पिछले सेशन में आपके सामने पेश किया गया था कि दो जिम्मेदारी हमारे ऊपर है, हर मुसलमान के ऊपर है, एक है फिक्हे जाहिर, एक है फिक्हे बातिन। हम जानते हैं फिक्ह किसको कहते हैं, फिक्ह कहते हैं शरीयत की अंडरस्टैंडिंग को, फिक्ह कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, किस अंदाज से उसको काम अंजाम देना है, हालात और माहौल के एतबार से उसमें तब्दीली हो सकती है या नहीं हो सकती है, उन सुन्नतों को अदा करना और उसको समझना फिक्ह है। और अल्लाह ताला ने ये हमें बशारत भी दिलवा दी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया है कि मैं युरिदिल्लाहु भी खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह जिसके बारे में खैर का फैसला फरमाते हैं उसको दीन की समझ दे देते हैं। तो फिक्र जाहिर एक जिम्मेदारी हमारे ऊपर है कि जाहिरी आमाल से फिजिकली हम अल्लाह की बंदगी कैसे अच्छे तरीके पर कर सके, ये मसाइल सीखना हमारे ऊपर फर्ज है। कुरान कैसे सही पढ़ सके, फिक्र जाहिर है। नमाज कैसे सही पढ़ सके, फिक्र जाहिर है। तहारत पाकिजगी कैसे हासिल कर सके, फिक्र जाहिर है। सेहरी का वक्त कब खत्म होता है, सेहरी अफ्तार का वक्त कब शुरू होता है, इसको जानना उसके मुताबिक रोजा रखना फिक्र जाहिर है। लेकिन फिक्र जाहिर की मिसाल एक फिजिकल बॉडी की तरह से है, एक जिस्म की तरह से है, जिस तरह से रूह के लिए जिस्म का होना जरूरी है, बगैर जिस्म के रूह का वजूद दुनिया के अंदर मुमकिन नहीं है, इसी तरह से फिक्र जाहिर के लिए फिक्र बातिन का होना जरूरी है। यानी जिस तरह से नमाज का मसला हमें सीखना जरूरी है तो उसी तरह से नमाज को दिल लगा के कैसे पढ़ा जाए, फिक्हे बातिन है। तहारत वुजू और गुसल के मसाइल हैं, लेकिन क्यों अत्तहूर शत्रुल ईमान या अत्तहूर निस्फुल ईमान कहा गया है कि पाकी ईमान का हिस्सा है या पाकी आधा ईमान है, इसको जानना फिक्हे बातिन है। रोजा सेहरी से अफतारी तक रखा जा रहा है, क्या उसका मकसद है, लअल्लकुम तत्तकून, फिक्हे बातिन है। तो पता यह चला कि फिक्हे जाहिर और फिक्हे बातिन का कॉम्बिनेशन हमारी जिंदगी है, लिहाजा दोनों चीजों को जानना जरूरी है। मगर यह फलसफे ऐसे गुंजलक हुए कि जाहिरी आमाल के लिए हमने किताबें तो पढ़ ली, हमने मसाइल खूब अच्छे याद कर लिए, नमाज की सुन्नतें शरायत मुस्तहबात उसके वाजिबात सब कुछ सीख लिए, लेकिन जो चीज अंदरून की हासिल करनी थी, जिसको तस्किया कहा जाता है, इससे इन फलसफियाना बहसों की वजह से आम आवाम दूर हो गई। जिन्होंने इसको मान लिया, उन्होंने यह मान लिया कि जब तक जो इनका सिरा नहीं लोगे खुदा तक नहीं पहुंच सकोगे, और जिन्होंने इससे अपने आप को दूर रखा तो इस सिलसिले में जिक्र अस्कार से भी दूर हो गए कि कुछ हम वजायफ बैठ करके पढ़ते हैं उसको भी गलत समझा जाने लगा। यह नुकसान हुआ। दूसरा यह नुकसान हुआ कि इस सिलसिले में जो महफिलें सिमा की मुनाकिद होने लगी, यानी सुनने की, पहले आगाज तो हुआ कि इश्क़े इलाही से भरपूर अशआर पढ़े गए, इश्क़े इलाही से भरपूर अशआर पढ़े गए। आप जानते हैं कि एक अच्छा शेर पढ़ा जाए तो उसमें मानवियत इतनी होती है कि हजारों सफात से ज्यादा भरपूर हो जाए। जैसे एक शेर अल्लामा इकबाल का मशहूर है, सबक फिर पढ़ सदाकत का अदालत का शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, लिया जाएगा तुझसे काम फिर दुनिया की इमामत का। अब इस शेर को जो शख्स समझ ले, अगर अशआर की मजलिस चल रही है और इस शेर को समझ ले तो खड़ा होकर झूम जाएगा वो। जैसे मसलन तर्जुमा इसका सिंपल सा ये है,
अल्लामा इकबाल एक नज़म लिखते हैं और उस नज़म के अंदर मुसलमान को उसकी हकीकत को बताते हैं। तो राज़े कुन फकाहें अपनी आंखों पर आया हो जा कि अल्लाह ने तुमको जो सलाहियत कुव्वत दी है आप जानो उसको। ये कहते कहते आखिर में एक शेर कहते हैं, सबक फिर पर सदाकत का, अदालत का, शुजात का, यानी सच्चाई का, अदल इंसाफ का और बहादुरी का, तो दुनिया में तुम्हारी हुकूमत तुम्हारे हाथों में आ जाएगी। लेकिन उतना मजा नहीं आया। लेकिन अगर यह कह दिया जाए सदाकत से मुराद अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी, अदालत से मुराद उमर फारूक की जिंदगी, शुजात से मुराद अली मुर्तजा रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की जिंदगी, फिर से एक मरतबा अपनी जिंदगी के अंदर अबू बकर सिद्दीक का मिजाज पैदा कर लो, उमर फारूक का अदल इंसाफ पैदा कर लो, अली की शुजात का मिजाज पैदा कर लो, दुनिया तुम्हारी कदमों में आ जाएगी। इस तरह के अशार, इश्किया अशार जो मौलाना रूम के या फारसी अशार, क्योंकि उस जमाने की फारसी जबान थी, ये मजलिस में पढ़े जाते थे, जिसको सिमा कहा जाता था, और इसमें इश्क खुदा में और खुदा की याद में लोग झूम जाते थे। वहां से हट करके ये महफिल सिमा के अंदर गाने बजाने और मजामीर और कवाली और ढोल और तमाशे और चीख और पुकार उनके मजारों में जब शुरू हुआ तो उस पर वज तारी हो जाना, हाल तारी हो जाना, झूमते रहना और बाकायदा नाश में मुबतला होना, जब ये चीज हो गई तो तसव्वुफ की रूह मर गई, तस्किए बातिन का उंसुर मर गया और फिर बात कहीं और चली गई। तीसरा काम यह हुआ कि फिर जिन बुजुर्गों ने आवाम से दूर हट करके और ऐसी ऐसी दूरी अख्तियार की कि लोग पहुंच ना सके, वहां दूर हट करके अल्लाह की याद के लिए बंदगा ने खुदा की तरफ तवज्जो किया, उनके खिदमत के लिए हाजिर हुए, उनकी उनके कब्रों के ऊपर जाकर के उर्स का एहतमाम और वहां पर बाजारों का सजना, वहां का रौनक और वो रुसमात जो शरई हदूद से बाहर हैं, सारे के सारे चीजें इस कदर ला दी गई कि उस जगह पर धूमधाम में हजारों अफराद की शिरकत होने लगी और बगल की मस्जिद में इमाम चीखो पुकार देकर के, अजान देकर के अकेले नमाज पढ़ करके सो रहा। जब ये तीनों चीजें आई तो रास्ते गलत होने लगे। बाज ने उसी को सच्चाई का दावा किया और बाज ने उसकी असल से भी इनकार कर दिया। वह आमाल रसूमात जिनकी इसलाह के लिए, खालिस दीन के लिए ये दाई हजरात दूर दराज मकामात से आए थे और इनकी खानकाहों के अंदर एक ऐसा शेड्यूल और दस्तूरुल अमल बन गया था कि मुस्लिम तो मुस्लिम, गैर मुस्लिम आवाम भी आकर के अपने अपना मसीहा इन्हें तसव्वुर करने लगी थी। यह सारा का सारा उंसुर खत्म हो गया। इन अल्फाज और इन इस अंदाज को अपने सामने रखा जाए तो एक बात यह भी सामने आती है कि चाहे चीजें तो भी तब्दील हो जाएं, मगर उस तब्दीली से कुरान के उसूल और हदीस के उसूल नहीं तब्दील हो सकते। तस्किए का, दिलों की सफाई का एहतमाम लाजिमन और जरूरी आज भी उतने ही जरूरी है जितना उस वक्त जरूरी था और हर दौर में जरूरी है। और सबसे बड़ा मामला यह है कि जिसको कहा जाता है तारीख का सानहा या कहा जाए ट्रेजडी कहा जाए कि जिन बंदगाने खुदा का मकसद, जिंदगी का मकसद यह था कि तमाम इंसानों का सर इंसानों के आस्ताने से उठ के खुदा के सामने झुक जाए, अब खुदा का के सामने से छोड़ करके आस्तानों पर झुकने का जब मिजाज बन जाए तो वहां पर हमारे सामने यही बात आती है जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की में फरमाया है और सूरह आले इमरान की सूरह आले इमरान में फरमाया है कि किसी बशर से यह बात नहीं हो सकती कि अल्लाह ताला तो इसको किताब और दीन की फहम और नबूवत अता फरमाए फिर वो लोगों से कहने लगे कि मेरे बंदे बन जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने अपने रसूलों के ताल्लुक से फरमाया और ये आयतें हमें और आपको यह बता रही हैं कि कोई बड़े से भी बड़ा बंदा और अजीमुशान शख्सियत कोई भी हो जाए, जब अल्लाह ताला ने रसूलों के ताल्लुक से यह कहा है कि रसूलों के से तो मैं नहीं कह सकता और मैंने नहीं कहा कि वो अल्लाह की बंदगी के लिए के बजाय अपनी बंदगी कराने लगे, खुदा ताला की तौहीद को छोड़कर, लेकिन वो कहेगा कि तुम लोग अल्लाह वाले बन जाओ बवजह इसके कि तुम किताबुल्लाह औरों को भी सिखाते हो और बवजह इसके कि खुद भी इसको पढ़ते हो, और न ये बात बतलाएगा कि तुम फरिश्तों को और नबियों को रब करार दो, भला वो तुमको कुफ्र की बातें क्यों बताएगा कि मुसलमान हो गए। तो इन आयतों से इन बुजुर्गाने मोहतरम की काविशों को समझा जा सकता है। एक दो और मिसाल देकर के हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा आज मुकम्मल कर ले तो बेहतर है। इस सिलसिले में दो बुजुर्गों के का मिजाज बताते हैं कि जिनके सामने जब लोग बैत के लिए आते थे, आज के सिस्टम मत देखिएगा क्योंकि पिछले सेशन में आपके सामने जो बातें आई उसको तफसील से अपने जहन में रखिएगा, यूट्यूब पर अपलोड भी है, फिर से आप उसे एक बार सुन सकते हैं। बुजुर्गों के पास जब आते थे
बयत करने के लिए तो बुजुर्गों का मिजाज और तरीका क्या होता था, इस सिलसिले में जो चीजें वो बयान किया करते थे, सबसे पहला काम यह होता था कि कलमे की तजदीद करवाते थे, कलमे की तजदीद करवाते थे, और कलमे की तजदीद के सिलसिले में उसके दिल से हर चीज का ख्याल निकालने के लिए जो कलमे का पहला हिस्सा है ला इलाहा, दूसरा हिस्सा है इल्लल्लाह, ला इलाहा का जो तर्जुमा है कि कोई खुदा नहीं है, यानी पूरी तरह से इनकार, ये पूरी तरह से जो इनकार है दिल में हर किस्म के बुत, यहां तक कि अपनी अनानियत के बुत को भी निकालने का नाम है, इसको निकलवाने की मशक कराने के बाद इल्लल्लाह अल्लाह ही एक है इसको दिल में उतारने के बाद सूरतुल फातिहा पढ़वाते, सूरतुल इखलास पढ़वाते, और सूरतुल फातिहा और सूरतुल इखलास के बाद एक अल्लाह की दावत देने के लिए कि दीन के किसी भी मामले के अंदर शरीयत के हुदूद से नहीं हटना। यहां तक कि इन बुजुर्गों के वाकयात पढ़े जाएं, खासतौर पर बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह के वाकयात, तो उन्होंने साफ तौर पर लिखा है और एक मकतूब में, एक लेटर में वो लिखते हैं, अपने भाई को लिखते हैं खत, और उस खत में क्या लिखते हैं, बरादर अजीज शमसुद्दीन को मालूम हो कि शैतान कभी कभी सूफियों और अहले रियाजत पर यह जाहिर करता है कि तर्क मासियत का मकसद यह है कि ख्वाहिशात नफ्स शिकस्ता और सिफात बशरियत मगलूब हो जाए, यानी दिल की ख्वाहिश टूट जाए और बशरियत का जो भी तकाजा है, खाना पीना रिप्रोडक्शन, ये जो है खत्म हो जाए, घट जाए, और दूसरा मकसद यह है कि हक ताला की याद इन पर गालिब आ जाए और दिल जुल्मात बशरियत से, जिक्र इलाही से साफ हो जाए और इसके नतीजे में मारफत खुदावंदी की हकीकत इसको हासिल हो जाए। यह पहली बात, जैसे मारिफत का लफ्ज सुनते हो ना, शरीयत तरीकत हकीकत मारिफत, इस सिलसिले में बहुत सारे मगालतों के सिलसिले में वो वाजे करते हैं, शरीयत की पाबंदी विसाल तक पहुंचने की एक राह है, जो शख्स विसाल को पहुंच गया इसको रास्ता तोशे और सवारी की अब क्या जरूरत है। लिहाजा शैतान इस गिरोह को यह समझाता है कि अगर ये नमाज पढ़ेंगे तो उनके लिए यह हिजाब हो जाएगा, यानी नमाज तो एक जरिया है कि अल्लाह तक पहुंचने का, जब आप अल्लाह तक पहुंच गए हो और हर दम हर आन अल्लाह की याद में तुम डूबे हुए हो, तो हजरत लिखते हैं कि शैतान यह मुगालता देता है कि अब नमाज पढ़ने से तुम्हें क्या हासिल, अब तो तुम दायमी मुशाहिदे में हो, नमाज और रुकू और सजदे का मकसद है कि गाफिल दिल में अल्लाह की याद आ जाए, जब हम खुद हर आलम अल्लाह की याद में गर्क है तो अब नमाज की क्या जरूरत है। तो हजरत नसीहत करते हुए लिखते हैं कि भाई दर हकीकत ये इबलीस का खुद का हाल है, हाल यह है कि अपना कमाल वो दिखा गया है ऐसे लोगों के मिजाज के अंदर, क्योंकि आदम को सजदा उसने इसलिए नहीं किया कि वो भी हर दम अल्लाह की याद में गर्क था, उसके मिजाज में भी ये बात आ गई कि आदम के सजदे से क्या हासिल, आदम इससे कम है, मुझे इस सजदे से करने से क्या फायदा हासिल होगा। वो लिखते हैं कि जो शख्स शरीयत का ताबे नहीं होगा उसको तरीकत से कोई फायदा नहीं होगा, वो मुलहिद और बेदीन हो जाएगा। ये इस तरह के अल्फाज और अकवाल उनकी जिंदगियों में जब मिलते हैं तो फिर हमारे जहन और दिमाग में ये बात आनी चाहिए, ये बुजुर्गान दीन बंदगान खुदा को ऐसे माहौल और आलम में, जबकि वहां पर इसी तरह के मिजाज चल रहा था और उस मिजाज को लेकर के ये हजरात आए और अपनी अपनी जगह पर बैठ गए और उजड़ी हुई इंसानियत को जोड़ने का काम करने लगे, और ये बाकायदा चल फिर करके दावत देने के लिए कि नहीं कि हर जगह इस्लाम फैला देना है, इस काम के खातिर वो निकले नहीं बल्कि एक जगह बैठ गए, दुखी हुई इंसानियत खुद इनके पास आने लगी और आकर के इनके पास देखने लगी कि इन्हीं के पास हक है, इन्हीं के पास सच्चाई है, तो खुद बखुद ये दामन इस्लाम में दाखिल होने लगे। इनका असर दो तरह का पड़ा इस मुल्क के ऊपर, एक पड़ा आवाम के ऊपर जिन्होंने अपने आप को तौहीद के हवाले कर दिया और बड़ी तादाद ने इस्लाम कबूल किया, दूसरा असर उन लोगों पर भी पड़ा जिन लोगों ने इस्लाम नहीं कबूल किया, लेकिन इन्हीं लोगों की मेहनतों के बाद हिंदुस्तान के माहौल पर भी एक असर पड़ा। आप तारीख उठा करके देखिए, सूफियाए कराम के किरदार से कबल हिंदुस्तान के माहौल के अंदर बराबरी का तस्वूर किसी भी इज्म के जरिए या किसी भी तहरीक के जरिए नहीं मिलता है। इन्हीं के किरदार के बाद से एक भक्ति तहरीक भी शुरू होती है हिंदुस्तान के अंदर,
एक भक्ति तहरीक भी शुरू होती है, जिसमें आपको गुरु नानक का भी नाम मिल जाएगा और इसी तरह से आपको कबीर दास का भी नाम मिल जाएगा और रामानंद सरस्वती का नाम मिल जाएगा, बड़ी बड़ी शख्सियात का नाम मिल जाएगा। और इन्हीं सूफियों के किरदार के बाद से वो तहरीक उठी और उन्होंने यकताई का जो मैसेज दिया, जिसको अल्लामा इकबाल ने अपने एक नज़म में भी कहा है कि नानक ने जिस जमी पर चिश्ती ने जिस जमी पर पैगाम हक सुनाया, नानक ने उस जमी पर वहदत का गीत गाया। वहदत अदियान भी इन्हीं सूफिया की मेहनतों के बाद से उन कौमों के अंदर जिन्होंने इस्लाम नहीं कबूल किया उसमें उठाए। तो इससे अंदाजे होता है कि सूफिया कराम के किरदार से एक तरफ इस्लाम और इस्लाम के मानने वालों के लिए राह हमवार हुई, तो दूसरी तरफ जिन्होंने इस्लाम नहीं कबूल किया उन्होंने भी मजहबी हम आहंगी इन्हीं सूफिया कराम के किरदार से लिया। एक बाकायदा ये उनवान है, उसके भी मुस्बत और मनफी पहलू हैं। इस छोटे से जुमले से यह ना समझा जाए कि हम ये कह रहे हैं कि सूफियों के किरदार की वजह से भक्ति तहरीक को फरोग मिला, हरगिज ऐसा नहीं है। बस एक छोटी सी मिसाल है इसको समझने के लिए, मजीद आगे इंशाल्लाह इसकी वजाहत होगी। उसी जमाने में जब इन अकाबरीन ने बैठ करके अपने जंगलों में जब अपनी जिंदगी को संवारा, तो अवाम जो एक तरफ इजम्स की मारी हुई थी, दूसरी तरफ हुकूमतों के आने जाने में ये गुलामी का शिकार होती रहती थी, अवाम ने इनको अपना मसीहा तसव्वुर किया। और ये बात नहीं कि हरदम ये खानकाहों में भी बैठे रहे, जब जरूरत पड़ी तो इन लोगों ने खानकाहों से बाहर कदम उठाया और अवाम के लिए इन्होंने किरदार भी अदा किया। जैसे हम आपने सुना होगा कि शाहजहां के दौर में एक बुजुर्ग थे आदम बिन्नौरी रहमतुल्लाह अलैह, शेख आदम बिन्नौरी रहमतुल्लाह अलैह, उनको दुनिया से कुछ मतलब नहीं, लेकिन अवाम ऐसा मसीहा तसव्वुर करती थी कि जब वो चलते थे तो उनके साथ 10-10 हजार शागिरदान चला करते थे। यहां तक कि एक बार दिल्ली से जब उनका गुजर हुआ तो शाहजहां को यह खौफ हो गया उनके साथ लोगों को देख करके, और शाहजहां ने उनकी खिदमत में एक हदिया भिजवाया और हदिया भिजवाने के बाद दूसरा खत भेजा कि हजरत आपके पास इतना पैसा हो गया कि आप साहिब निसाब से बढ़ गए, हज आप पर फर्ज हो गया। हजरत ने इशारा समझ लिया और फिर वो मक्का हिजरत कर गए, लेकिन मकसद शाहजहां का कुछ और था। इस तरह का मामला था। ख्वाजा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह जो अजोधन जो पाकपटन के नाम से है, उसमें ऐसे जंगल में जाकर के रह गए थे कि जहां पर आवाम का आना जाना बड़ा मुश्किल था और इतना खतरनाक इलाका था कि वाकयात पढ़े जाएं, और उन वाकयात के अंदर इन्होंने शेख इकराम ने भी लिखा है कि अपने भाई को उन्होंने भेजा कि जाओ, मां और घर वालों की जिंदगी बड़ी तंगी में गुजर रही है, यहां पर तो कम से कम जंगल के अंदर कुछ फल फ्रूट है हम लोग खा लेंगे, वो पीलू जिसको मिसवाक हम बराते हैं इसको भी उबाल उबाल करके खाया गया है, यहां कम से कम वो तो मिल जाएगा। तो भाई अपनी मां को लेकर के आए और एक जगह मां ने पानी का मुतालबा किया तो भाई थोड़ी देर के लिए उनको रोक करके पानी लाने के लिए गए, वापसी में दरिंदा उठा ले गया उनको। ऐसे मकाम का अख्तियार किया था उन्होंने, दुनिया से कोई मतलब नहीं। जब दुनिया से मतलब नहीं तो ये सारे के सारे जो मामलात अब हो रहे हैं सारी दुनियादारी के, इनसे उनका कोई ताल्लुक हो ही नहीं सकता। अब आइए आगे चलते हुए एक एक देखते हैं। जैसा कि हमने यहां पर देखा, अब यहां पर एक और आपको एक निस्बत बताते हुए आगे बढ़ें, क्योंकि ये तसव्वुफ और उनवान यहां नहीं है, उनवान ये है कि हिंदुस्तान के अंदर इस्लामी फिक्र का फरोग कैसे हुआ। तो इस जमाने का तस्करा कर रहे हैं हम आपके सामने 12वीं सदी से लेकर के 14वीं-15वीं सदी के दरमियान तक का, क्योंकि उसके बाद तीन शख्सियात का ऐसा तस्करा आएगा कि इंशाल्लाह उसको सुन करके हमारे जहन के दरीचे खुल जाने चाहिए, जिनमें एक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, दूसरे मुजद्दिद अल-फसानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह, और तीसरे खानवादे वलीउल्लाही शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह। जब ये किरदार आएगा तब आपको ये सीन पता चलेगा कि इससे पहले का जो दौर रहा है वो हालात के तकाजे ही ऐसे थे कि हिंदुस्तान के हालात और माहौल में अवाम के मिजाज को सामने रखते हुए जिक्र अस्कार की ये मजलिसें और ये तरीके अख्तियार किए जाएं ताकि अवाम को उस तरफ आना आसान हो जाए। जब हालात बदले और दुनिया ने भी हालात पलटा खाया और इल्मी काम का आगाज हुआ तो उस इल्मी काम में तसव्वुफ के साथ इल्मी काम का मामला आया, फिर तहरीकात का मामला आया और इस तरह से इस्लामी फिक्र आगे बढ़ती चली गई। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की नियाबत की ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने दिल्ली को अपना मरकज बनाया था, और इतने बड़े बुजुर्गों इनका में शुमार होता है कि दिल्ली और उसके अतराफ में पूरे के पूरे इनके शागिरदान फैले और दावत इस्लाम वहां तक फैली।
सिलसिले को देखा जाए तो हर जगह कोई ना कोई एक बुजुर्ग पहुंचा और बुजुर्ग ने पहुंच करके वहां पर दावत और इरशाद का काम किया और लोग जो है जोक दरजोक इस्लाम में दाखिल हुए। शमसुद्दीन अल्तमश का जमाना था और ख्वाजा बख्तियार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का जब इंतकाल हुआ तो उनका जनाजा शमसुद्दीन अल्तमश ने पढ़ाया था। इनके मुरीदीन में से बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर थे जो हांसी में थे और वहां से इनके इंतकाल के बाद इनकी वसीयत के मुताबिक उस जगह को संभालने और दावत दीन का काम करने के लिए ये दिल्ली आ गए। लेकिन चूंकि दिल्ली में पहले से बड़ी शोहरत थी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की, तो इनके मानने वाले और चाहने वाले जो आम इंसान हुआ करते तो उनको पहुंचने में जब मुश्किलें होने लगी तो इन्होंने उस जगह को छोड़ करके अलग राह अख्तियार की और बाद में हासी होते हुए अजोधन जो इस वक्त पाकपटन का इलाका कहलाता है वहां जाकर के उन्होंने दावत और इरशाद का काम किया और वहां लोगों ने पहुंच पहुंच करके उनसे सीखा और सीख करके वो हिंदुस्तान के कोने कोने तक पहुंचे। और फिर इनके शागिर्दों में से कौन नहीं जानता शेख ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को, कि उन्होंने ऐसे मकाम पर जगह अख्तियार की जो दिल्ली से बाहर का मकाम था और ऐसी कौम पर इनकी मेहनत हुई जिसके बारे में मौलाना सैयद अबुल आलम मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जुमान में भी लिखा एक मकाम पर कि वहां के बाद की जो हठधर्म कौमें हैं थी, जो कौमें बाज औकात इतनी जिद्दी मानी जाती थी कि अलाउद्दीन के जमाने के अंदर दिल्ली का दरवाजा शाम को इनके डर से बंद कर दिया जाता था, उन कौमों के बीच में रहकर के इन्होंने बंदों को अल्लाह से जोड़ा और वो कौमें ईमान के अंदर दाखिल हुई और पूरा का पूरा इलाका यहां तक कि मेवात तक का इलाका जो मेव कौम बड़ी बहादुर और जिद्दी कौम समझी जाती थी उस कौम के अंदर इनका बड़ा किरदार रहा। और फिर उसी मकाम पर ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 20 साल तक बैठ करके अवाम की और अल्लाह के बंदों की खिदमत की और अवाम को अल्लाह से जोड़ा और फिर वहां से जो चिराग एक जला ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज रहमतुल्लाह अलैह जो जिनका मजार इस वक्त गुलबर्गा में है, ये पूरे जुनूब में उनके असरात नजर आते हैं। और फिर आगे चल करके ख्वाजा बाकी बिल्ला और इस किस्म के और जो बुजुर्गाने मोहतरम के नाम आते हैं इसको इस सिलसिले से जोड़ करके देखा जाए तो उन दिनों के हालात हमारे सामने आते हैं। लेकिन इन तमाम सिलसिलों के अंदर जो सबसे बड़ा नाम दिखता है वो सुल्तानुल हिंद नायबे रसूल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का दिखता है, जो एक तरफ एक बहुत बड़ा चिराग भी थे तो इस चिराग के अंदर तेल सैयदना हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का भी मिलता है और उनकी भी उन्होंने शागिर्दी अख्तियार की थी। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह जो ख्वाजा अजमेरी के नाम से भी मशहूर हैं, असल नाम मोइनुद्दीन हसन, वालिद माजिद का नाम गयासुद्दीन हसन था, वह ईरान के एक शहर सजिस्तान या सीस्तान के रहने वाले थे। 1143 में पैदा हुए। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की उम्र अभी सिर्फ 15 साल की थी कि वालिद का साया सर से उड़ गया। वालिद की तरफ से मीरास में एक बाग और एक पंचक्की मिली थी। हजरत इस बाग की निगरानी करते और पंचक्की चलाते और वही जरिए माश था। लेकिन हजरत को दस्ते कुदरत ने बाग की बागबानी के लिए नहीं बल्कि इंसानों की गिलेबानी के लिए बनाया था और जल्दी ही ऐसे हालात पैदा हो गए कि हजरत अपना सारा माल और असबाब और असासा फरोख्त करके हुसूल इल्म के लिए खड़े हो गए। आपको मालूम है कि 1143 का जब लफ्ज इस्तेमाल हुआ यहां पर तो जाहिर सी बात है 40 साल 50 साल की जब उम्र हुई होगी तो आप जहन पर जोर डालिए तो याद आएगा कि चंगेज खान के हमलों का जमाना आ गया था और तातारियों ने अतराफ से आकर के पूरे इलाके तबाह बर्बाद करने शुरू कर दिए थे। इस तबाही से एक इस्लाम की इतनी बड़ी हकीकत खुल करके आती है जो हम सबको बहुत बड़ा हौसला देती है। यहां पर उस मैसेज को हम आपको देना चाहेंगे, गरचे ख्वाजा के हजरत ख्वाजा की जिंदगी से अलग है, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का मामला हो जाए या और बुजुर्गों का मामला हो जाए, हम यह देखते हैं कि चंगेज खान के हमले की वजह से आलम इस्लाम की उस इलाके में बड़ी तबाही मची। लेकिन उस तबाही के साथ साथ कई ऐसे खानदान थे जो वहां से बिखर करके दूसरे मुल्कों में पहुंचे और जहां पहुंचे वहां पर वो एक खुद ब खुद मीनार बन गए और हजारों और लाखों लोगों ने उनके ऊपर उनके हाथों पर बायत की। उसी में से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भी थे, जिसको एक शायर हैं उन्होंने कहा है कि इस्लाम अगर शमए हकीकत है तो नादा, बातिल की हवा उसको बुझा ही नहीं सकती, क्यों देता है खतरे की दुहाई सरे महफिल, खतरे में हकीकत कभी आ ही नहीं सकती। इस्लाम एक हकीकत है और उस और अल्लामा इकबाल के शेर की तर्जुमानी भी इससे मिलती है कि जहां में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, उधर डूबे इधर निकले, इधर डूबे उधर निकले, इस्लाम का काम करने वाले तो कहीं ना कहीं करेंगे। आप स्वीडन में कुरान फाड़ो, चंद औराक को फाड़ोगे
उसके पीछे तुम्हारी सियासी कारफार्माइयां कुछ हो सकती हैं, और हो सकती हैं, हो सकता है तुम लड़ा दो कौमों को, हो सकता है जंग अजीम बर्पा कर दो, मुमकिनात पे से बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन एक काम तो तुम नहीं कर पाओगे, वो यह है कि अल्लाह के दिन को तो नहीं मिटा पाओगे, क्योंकि अल्लाह का दिन तुम्हारे घर से जिंदा होगा। ये हकीकतें हैं तारीख की। जब चंगेज खान उसके खानदान ने आलम इस्लाम को इस तरह से नेस्तो नाबूद करने का मंसूबा बनाया कि आलम में यह मशहूर हो गया कि अब मुसलमान नहीं उठ खड़े होंगे, सफाया हो गया, बगदाद से लेकर के वहां अजूबिकिस्तान से लेकर के बगदाद तक के इलाके का सफाया हो गया, तो यह हो गया कि हो गए हम दुनिया से मुसलमान नाबूद, बस खत्म। लेकिन है आया यूरिशे तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से, ऐसे ही हुआ, ऐसा फिर भी होगा। तो यहां पर देखिए कि हालात ऐसे पैदा हो गए कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह सजिस्तान से निकल करके पहले बुखारा गए, समरकंद गए, वहां कुरान का हिफ्ज किया, फिर जाहिर उलूम फिकह जाहिर उन्होंने सीखा, और उसके बाद उनके उस्ताद हजरत ख्वाजा उस्मान हिरवानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर होकर के उन्होंने शागिर्दी अख्तियार की, बायत की। ख्वाजा उस्मान रहमतुल्लाह अलैह बड़े पाए के बुजुर्ग थे और निशापुर के करीब एक कस्बे हिरवान के रहने वाले थे। हजरत ख्वाजा अपने मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हिरवानी की खिदमत में बहुत अरसे तक रहे, लोगों ने बाज लोगों ने 2.5 साल लिखा है, बाज लोगों ने 20 साल लिखा है। इस अरसे में हर जगह अपने उस्ताद अपने मुर्शिद के साथ रहते, उनकी खिदमत करते, और बहुत सारी जगहों पर सफर भी किया, उसमें सिस्तान, दिमश्क, औश, बदख्शां, बगदाद, मक्का, मदीना और मुख्तलिफ जगहों पर रह करके उन्होंने फैज हासिल किया। और उसके बाद यह बात मिलती है कि तसव्वुफ की तारीख में बेशुमार अजीम शख्सियात पैदा हुई। यह नुक्ता आखिर का बहुत गौर से सुनने का है, और तमाम इस्लामी दुनिया में तसव्वुफ के असातीन अब की अपनी अपनी शान रही बुजुर्गों की, लेकिन हजरत ख्वाजा का इनमें सबसे खसूसी इम्तियाज है कि हजरत ख्वाजा एक ऐसे वक्त में हिंदुस्तान तशरीफ लाए जब इस मुल्क में मुसलमान बराए नाम थे, और एक ऐसे मकाम पर बैठ गए जो उस वक्त शुमाली हिंदुस्तान का मरकज था, और वहां रहकर अमनो इंसानियत, भाईचारा और उखवत का पैगाम दिया, ऊंच नीच और तबकाती निजाम में जकड़े हुए हिंदुस्तान को बराबरी का दर्श दिया, और यह बताया कि इंसान अपनी पैदाइश से छोटा बड़ा नहीं होता बल्कि अमल से छोटा बड़ा होता है, सारे इंसान बराबर हैं और सबका सबको यकसा हुकूक हासिल है। हजरत ख्वाजा की तशरीफ आवरी के वक्त अजमेर में पृथ्वीराज की हुकूमत थी। गालिबन हजरत के ख्वाजा हजरत ख्वाजा के बढ़ते हुए रसूख की वजह से उसने दरबार के बाज दूसरे लोगों को उसके दरबार के बाज दूसरे लोगों ने ख्वाजा को परेशान करना चाहा, लेकिन उसे कोई कमी वाकई नहीं हुई। अजमेर में बाज जोगियों से भी मुकाबला हुआ, लेकिन बफजले इलाही आप उसमें गालिब भी रहे, बल्कि उस जमाने के एक मशहूर जोगी जयपाल का तस्करा मिलता है कि बड़े बड़े मार्के हुए, और आप जानते हैं कि जोगी अपनी रियाजत और अपने जोध की वजह से बहुत सारे शोभदेबाजियां दिखाया करते हैं, और उस जमाने में तो और ज्यादा बढ़े हुए थे। अल्लाह के इन बंदों ने खुदा की ताकत के नतीजे में उनको नीचा दिखाया, और ये जयपाल नाकाम हुआ, और जयपाल जोगी ने हजरत ख्वाजा के हाथों पर इस्लाम कबूल किया और उसका नाम अब्दुल्ला रखा गया। यह वाकया बताता है कि कैसे हालात में उन हजरात का मुकाबला हुआ, और इन हजरात ने तौहीद की शमा के साथ कैसे उन्होंने इंसानियत को और इस्लाम के निजाम को आगे बढ़ाया। इंसानियत की जो अजीम खिदमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया में अंजाम दी थी, इसी पैगाम को हजरत ख्वाजा ने हिंदुस्तान के सरजमीन में आम किया। बंदगाने खुदा को मुख्तलिफ किस्म की गुलामियों की जंजीरों से आजाद करके खुदाए वाहिद की इबादत और फरमाबरदारी का दर्श दिया। इस पैगाम को हिंदुस्तान में आम करने के लिए मकामी जबान की जरूरत थी। हजरत ख्वाजा ने मुल्तान में रहकर सीखी और लोगों को उनकी जबान में पैगाम दिया। मुल्क के अवाम ने हजरत ख्वाजा की दावत पर लब्बैक कहा, और बड़ी तादाद में लोगों ने इस्लाम के पैगाम को कबूल किया, और हजारों और लाखों लोग बिगड़े और भटके हुए लोगों को सही राह दिखाई दी। राजस्थान के इलाके में अजमेर और दिल्ली के दरमियान में बड़ी तादाद हिंदू असल मुसलमान अकवाम की मौजूद है, जैसे मेवाती, काठात, मेहरात, चीता वगैरह, ये सारी की सारी अकवाम हजरत ख्वाजा के असरात से ही मुसलमान हुई। और यह हकीकत है कि हिंदुस्तान में इस्लाम की इशाअत की तारीख बाकायदा उस जमाने में मुदव्वन नहीं हुई, बाद में फेरोशाही दौर में या बरनी के दौर में ये चीजें लिखी गई, लेकिन 11वीं-12वीं सदी में यह काम बाकायदा न होने की वजह से अब मराजे मिलते नहीं है कि दावा किया जा सके कि कितने लोग ईमान लाए, लेकिन जो हालात बताते हैं उसको देख करके तादाद लाखों से कम तो नहीं है, लाखों से कम नहीं है जो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के हाथों पर तौबा करने वाले और ईमान लाने वाले। अब इस वक्त
मुस्तनद तारीख मिलना मुश्किल है, इसीलिए हम ये देखते हैं कि तारीख दावत अजीमत में मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह जो इन जब इन बुजुर्गों की तारीख का हवाला देते हैं, तफसीलात बयान करते हैं, तो सैकड़ों सफहात में सैकड़ों किताबों का हवाला देते हैं। लेकिन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा बड़ा मुख्तसर मिलता है, सिर्फ चंद किताबों का नाम मिलता है, सैरुल औलिया, महबूबुल औलिया, इस तरह की किताबों का तस्करा मिलता है, इसके अलावा मिलता नहीं। और उन्होंने भी कहा है कि बाकायदा कोई हवाले बहुत बड़े मिलते नहीं है। इस इलाके में एक सीरत भी मिलती है सैरुल आरिफीन में, ख्वाजा की तबलीग के बारे में सैरुल आरिफीन के मुसन्निफ ने लिखा है कि इस इलाके के अक्सर नामवर लोग इन्हीं जुबदतुल अबरार यानी बुजुर्गों की बरकत से ईमान से मुशर्रफ हुए, और जो ईमान नहीं लाए उन्होंने भी बहुत ज्यादा खिदमत की और बहुत मुतासिर हुए। सैरुल औलिया के मुसन्निफ अमीर खुर्द किरमानी ने अजमेर में हजरत ख्वाजा के फ़ुयूज़ व बरकात खुद देखे। चूंकि हजरत ख्वाजा की वफात के 100 साल से कम के हालात का मुशाहिदा इस मुसन्निफ ने खुद किया है, तो उन्होंने एतराफ किया कि ख्वाजा अजमेरी के असरात से वहां शिर्क की जुल्मत नूर ईमान की ज़ियाबारियों से छट गई। और लिखते हैं कि हजरत ख्वाजा की दूसरी करामत यह है कि आपके आने से पहले हिंदुस्तान में एक शिर्क बुतपरस्ती का राज था। हिंद का हर एक शख्स अनरबुकुमुल आला का दावा करता था, अपने आप को अल्लाह ताला का शरीक समझता था, और सब पत्थर और ढेले, दरख्त, चौपाए, गाय, गोबर ताजीम के लायक समझे जाते थे। कुफर की तारीकियों से इनके दिलों के ताले और मजबूत हो रहे थे। हजरत ख्वाजा के हिंदुस्तान आमद का यह असर हुआ कि सलीब कलीसा की मेहराब और मेंबर और मुशरिकाना नारों की जगह अल्लाह अकबर की सदाएं गूंजने लगी। हजरत ख्वाजा ने यहां आकर लोगों को जिस्मानी और रूहानी हर तरह की पाकिजगी अता की। लोगों को बताया कि इंसान अपने ही जैसे दूसरे इंसान का गुलाम नहीं है, बल्कि उस मालिको मौला का बंदा है जिसने इसको पैदा किया, इसलिए इंसान को उसी के सामने झुकना चाहिए। इंसान की आजादी यह है कि इस मालिक की गुलामी अख्तियार कर ले। सारी कायनात इस मालिक की गुलाम है। अगर इंसान भी शौरी तौर पर उसकी गुलामी अख्तियार कर लेता है तो इस सारी कायनात को इंसान का खादिम बना देता है, लेकिन अगर इंसान उस मालिक से मुंह मोड़ लेता है तो वो इंसान को ही इस कायनात का खादिम बना देता है। प्रोफेसर आर्नॉल्ड ने भी हजरत ख्वाजा की तबलीग के सिलसिले में लिखा है कि ख्वाजा जब अजमेर तशरीफ लाए, जहां का राजा हिंदू था, मुल्क में हर तरफ बुतपरस्ती फैली हुई थी, यहां पहुंचने के बाद जिस हिंदू को आपने सबसे पहले मुसलमान किया वो राजा का जोगी गुरु था, जिसके साथ मुकाबला हुआ वो खुद दामन इस्लाम में दाखिल हुआ। रफ्ता रफ्ता उसके मुरीदों की एक बड़ी जमात आपके पास जमा हो गई, जिन्होंने आपकी तालीम और तलकीन से बुतपरस्ती छोड़कर इस्लाम अख्तियार किया। आपकी शोहरत सुनकर बहुत से हिंदू अजमेर आए और आपकी तरगीब से मुसलमान हुए, या नहीं तो कम अज कम उन्होंने अपने मिजाज को, ऊंच नीच के निजाम को दुरुस्त किया, और आपने बराह रास्त किसी को कभी सामने बिठा करके जबरदस्ती किसी को तलकीन नहीं की। आपके अंदाज, आपकी खिदमत, आपकी मोहब्बतों से मुतासिर होकर के लोग खुद बखुद हल्का बगोशे इस्लाम होते रहे। अबुल फजल ने आईने अकबरी में लिखा है कि हजरत ख्वाजा अजमेर में मुकीम हुए, रुश्दो हिदायत के चराग जलाए, और इनकी वजह से गिरोह इनसे मुस्तफीद हुए। हजरत की वफात अजमेर में हुई और तारीख वफात 6 रजब सन 627 हिजरी मुताबिक 1236 कही जाती है। हजरत शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हजरत ख्वाजा के सबसे बड़े खलीफा थे, और आपके जरिए ही चिश्तिया को यानी चिश्ती सिलसिले को हिंदुस्तान में फरोग हासिल हुआ। आपके खलीफा यानी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के खलीफा बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर हुए। इस सिलसिले से दो शाखें निकली, चिश्तिया साबिरिया और चिश्तिया निजामिया। पहली चिश्तिया साबिरिया में साबिर मखदूम कलियरी, जिनको कहा जाता है, पहली शाख में शेख अब्दुल कुद्दुस गंगोही और फिर बाद में उलमाए देवबंद जैसे अजीम लोग पैदा हुए, और दूसरी शाख से हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरू जैसी शख्सियात सामने आई। सुफिया कराम की जिंदगी की तालीमात का एक नुमाया पहलू इनकी जज्बे खिदमत है, और यह बात आपके सामने इसके पहले लाई जा चुकी है, शायद ये तफसीलात ज्यादा हो जाए, पहले भी लाई जा चुकी है कि सुफिया कराम ने अवाम से लोगों को जोड़ने का जो काम किया, सबसे ज्यादा कि इंसान को अल्लाह का कुंबा तसव्वुर किया कि सारी इंसानियत यकसा मोहब्बत के कायल है। और इस सिलसिले में एक मौके पर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर ख्वाजा उस्मानी हिरवानी के अल्फाज नकल किए हैं कि अगर किसी शख्स में 3 खसलतें पाई जाती हों
तो समझ लो कि वो अल्लाह से दोस्ती रखता है। नंबर एक सखावत, नंबर दो शफकत, नंबर तीन तवाजो। सखावत दरिया जैसी, वो बह रहा है जिस जो जितना लेना चाहे वो ले ले, दरिया कभी नहीं रोकता। शफकत सूरज जैसी, ऊपर है और सबके ऊपर साया, सबके ऊपर जो है अपनी किरणें डाल रहा है और उसकी रोशनी में जो चाहे अपना काम अंजाम दे सकता है। तवाजो जमीन जैसी कि उसको नुकसान पहुंचाने वाला भी उसके ऊपर चल रहा है तब भी जमीन उसे जगह दिए हुए है। इस तरह का मिजाज और किरदार सूफिया कराम का था। और इस किरदार के साथ, इस मिजाज के साथ सूफिया कराम ने हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम के जड़, इस्लाम के पेड़ को मजबूत किया, उसकी शाखें फली फूली। और उनका जो मिजाज था वो ये था कि इंसान दिल के एतबार से दुनिया की उफ़तों और मोहब्बतों से हट करके अल्लाह की मोहब्बत के अंदर आ जाए। और उनका जो तरीक़ेकार था वो पूरा का पूरा शरीयत की पाबंदी का था। इस तरीक़ेकार से हट करके जो भी निज़ाम बनता है या उनके नाम को लगा करके शरीयत के तरीके से हट करके भी जो काम करता है, औलिया कराम और सूफिया कराम का वो किरदार नहीं, उनसे कोई मतलब नहीं। गलत हो सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन कुरान और हदीस की रोशनी में जो काम किए जाएंगे वो गलत नहीं होंगे, वो असल आज भी बाकी है। और ये आगाज था, इंशाल्लाह इस आगाज के बाद आगे हम लोग देखेंगे कि अगले मरहले के अंदर हिंदुस्तान के अंदर तरवीज और इशाद के सिलसिले में बुजुर्गान दीन ने क्या काम किया। इस नुक्ते पर अपनी बात को हम खत्म करना चाहेंगे कि इस पूरे सिलसिले का जब आप मुताला करेंगे उस मुताले में आपको एक बात मिलेगी कि इन सूफिया कराम की जिंदगी के अंदर जो पहलू मिलता है वो अवामी खिदमत का मिलता है, इल्मी पहलू कब मिलता है, क्योंकि वो जमाना इल्मी तहकीकात और इल्मी तसनीफात का नहीं है। यहां तक कि इन पहलुओं के अंदर आपको बुखारी और मुस्लिम जैसी किताबों का तस्करा नहीं मिलेगा, मिश्कात का मिलेगा या मशारिकुल अनवार की किताबों का तस्करा मिलेगा इनकी सवाने के अंदर। लेकिन सबसे पहले अगर हमारे हदीस की तालीम की तरवीज और इशाद का तस्करा मिलेगा तो शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह और बाद में हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के खानवादे से मिलेगा। तो अब ये देखें कि पहले पहल इस ऐसी सरजमीन में जहां से हजरत आदम अलैहि सलाम गुजरे थे वहां पर इस्लाम का चराग रोशन हुआ, तो पहले दिलों को साफ किया गया। दिलों को साफ करने के बाद तरबियत जब हो गई तो उसके बाद जो किरदार अदा होना था वो किरदार अदा होना था कि अहादीस सहीहा हिंदुस्तान के अंदर पहुंचे और यहां पर खिदमत अंजाम हो। तो वो 15वीं और 16वीं सदी में अल्लाह ने अपने बंदों से काम लिया, तो गोया वो दूसरा मरहला है जो इंशाल्लाह अगले मरहले में आपके सामने लाया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको फिकह जाहिर, फिकह बातिन दोनों को समझने की तौफीक अता फरमाए, फितनों से महफूज फरमाए और कुरान और हदीस की रोशनी में, सुन्नत सहीहा की रोशनी में, अहादीस सहीहा की रोशनी में हमारे अमल को कबूल फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।